हेलो प्यारे दोस्तों, इजी ट्रिक्स में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग कुछ ट्रिक्स देखेंगे जो क्वेश्चंस बार बार फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है एग्ज़ाम में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को कंटिन्यू देखें। हम लोग इसमें शुरू करते हैं। अब पहला ट्रिक है 1 नवंबर को स्थापना दिवस मनाने वाले राज्य। ट्रिक हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स। इस ट्रिक में कम्प्लीटली हम लोग ये चेकआउट करेंगे कि कौन कौन सा स्टेट आ रहा है। तो पहला फ्रेंड्स, ये ट्रिक हम लोग देखेंगे। ये पके आम पे यूपी का हक। तो एक बार और फिर से देख लें, पके आम पे यूपी का हक। तो पी फॉर पंजाब, के फॉर केरला, आ फॉर आंध्र प्रदेश, म से मध्य प्रदेश, यूपी से उत्तर प्रदेश, का को इग्नोर कर देंगे, और हक से हरियाणा एंड कर्नाटका। तो इससे हम लोग कम्प्लीटली इसको याद कर लेंगे। दूसरा ट्रिक क्या होगा फ्रेंड्स, भारत के पश्चिम तटीय राज्य कौन कौन सा है। तो इसका ट्रिक होगा केक, केक, गया, गुम। इससे याद रखेंगे, केक, गया, गुम। ये ट्रिक से याद रखेंगे। और इसमें के से हो जाएगा केरला, क से हो जाएगा कर्नाटक, गया में गोवा, गु से गुजरात, म से महाराष्ट्र। और पूर्वी तटीय राज्य कौन सा है फ्रेंड्स, ट्रिक क्या होगा, आप ताऊ। तो आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, उड़ीसा। तो फ्रेंड्स, एग्ज़ाम में कभी कभी ये पूछा जाता है कि टोटल जो हमारा कोस्टल एरियाज़ है वो कितने सारे स्टेट है जो कोस्टल एरिया है वो बिलोंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, अब देख लें, इसको काउंट कर लें और इसको याद भी कर लें कि टोटल नंबर ऑफ कितना है टोटल। तो इधर कितना हो गया, इधर हो गया आपका 5 हो गया इधर, और इधर कितना हो गया फ्रेंड्स, 4 हो गया इधर। तो एग्ज़ाम में अगर कभी कभी आता है कि टोटल नंबर ऑफ कोस्टल एरिया जो स्टेट हैं वो कितने सारे स्टेट हैं, तो टोटल कितना 9 स्टेट है। और इधर अरबियन सी तरफ में ये सारे हैं, इधर वाले लोग जो पश्चिम में हैं, और पूर्वी में ये सारे लोग हैं। तो इससे हम लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं बहुत आसानी से, ये सारे। इसमें देखेंगे केमिकल नेम ऑफ विटामिन्स। ट्रिक क्या रहेगा, रथ एक टॉफ़ी, रथ एक टॉफ़ी। इससे, क्योंकि ये बार बार पूछा जाता है फ्रेंड्स, केमिकल नेम क्या है, ए, विटामिन ए का केमिकल नेम क्या है। तो इसका होता है रेटिनल, बी का क्या होता है थायमिन, सी का क्या होता है स्कॉर्बिक, और डी का क्या होता है कैल्सिफेरल, और ई से क्या होता है फ्रेंड्स टोकोफेरल, और के से क्या होता है फिलिकोनिन। तो इसे हम लोग याद रखेंगे। और ये ट्रिक में यूज जो करने वाले हैं वो क्या करने वाले हैं, रथ एक टॉफ़ी। तो ये सारा वर्ड हम लोग पकड़ेंगे, आर इसे यहाँ पे रथ से, टी यहाँ से, उसके बाद फ्रेंड्स एक से यहाँ पे, और क से इससे, और टी से इससे, और फ से इसको। तो ये सारा से हम लोग कम्प्लीटली इसको याद कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इसको भी कंप्लीट एक बार देख लें और ट्रिक को दोबारा देखें और याद कर लें अपने से। फ्रेंड, इसमें देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का खोज किसने किया, क्योंकि ये बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, इलेक्ट्रॉन का खोज किसने किया, प्रोटॉन का, न्यूट्रॉन का। तो इसका जो ट्रिक होगा फ्रेंड, जो ट्रिक होगा वो आसान है, और इस ट्रिक को से हम लोग इसको याद कर लेंगे। तो फ्रेंड, क्या है इसका ट्रिक बोलिए, ईंट पर नाच। क्या आप फ्रेंड याद रखेंगे, ईंट पर नाच। तो ईंट से इलेक्ट्रॉन, ई से इलेक्ट्रॉन, और उसका ट, तो थॉमसन, प्रोटॉन। इसका र यूज आ रहा है पर में। देखिए फ्रेंड्स, इसमें जो पहला ई आ रहा है तो ये इलेक्ट्रॉन जैसा फील दिलाएंगे, और दूसरा जो टर्म आएगा उसका खोज करता होगा। जैसे ट, ट वाला जो वर्ड है उससे ये खोज करता, और ई जो आ रहा है, ई जो आ रहा है ये इसके एक corresponding इसका नाम होगा। तो फ्रेंड्स, हम लोग देख लिए क्या है इसमें, इलेक्ट्रॉन का थॉमसन,
प्रोटॉन का रदरफोर्ड, न्यूट्रॉन का चैडविक। तो हम लोग इसका सिर्फ याद रखेंगे ईंट पर नाच। क्या रखेंगे? ईंट पर नाच। और फ्रेंड्स हम लोग को एक बात पता है क्या? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और एटॉमिक नंबर को जेड से रिप्रेजेंट करते हैं, तो इसको भी याद रखेंगे फ्रेंड्स। प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन एंड एटॉमिक नंबर, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, एटॉमिक नंबर, ये क्या होता है? बराबर होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ से वर्ड हम लोग यूज करेंगे पेज, PEZ, पेज जैसा फील कीजिए, कॉपी में जो पेज होता है वैसा। तो हमारा कॉपी का जो पेज होता है वो क्या होता है? बराबर होता है। तो ये हमेशा याद रखेंगे, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और एटॉमिक नंबर तीनों क्या होता है? बराबर होता है। तो इससे ये याद रख सकते हैं आप। एक क्वेश्चन को आप लोग देखिए, सबसे पहले ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिर इसके बाद हम लोग ट्रिक देखेंगे कंटिन्यू। इसको पहले देख ले, कुछ क्वेश्चन है जो फ्रिक्वेंटली एग्जाम में पूछा जाता है और ये सारे क्वेश्चंस हर एग्ज़ाम में ऑलरेडी कितने बार पूछा जा चुका है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को देखिए और सारा क्वेश्चंस को आप करें। तो फ्रेंड्स सबसे पहला क्या है? देखिए सबसे पहला हम लोग का यहाँ पे आ रहा है सबसे बड़ी हड्डी। तो फ्रेंड्स सबसे बड़ी हड्डी कौन सा है? आप याद कर लें, फीमर। सबसे छोटी हड्डी स्टेपिस, जो कान में होता है। सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत। सबसे बड़ी अंतस्राव ग्रंथि थायराइड ग्रंथि। सबसे बड़ी कोशिका न्यूरॉन। सबसे बड़ी धमनी एब्डामिनल एओर्टा। सबसे लंबी तंत्रिका सियाटिक। सबसे बड़ी पेशी ग्लूटियस मैक्सिमस। सबसे छोटी पेशी स्टेपेडियस। सबसे बड़ी श्वेत रक्त कण मोनोसाइट। सबसे अधिक पुनरुत्थित क्षमता यकृत कोशिका। सबसे कम पुनरुत्थित क्षमता मस्तिष्क कोशिका। सबसे बड़ा अंग त्वचा। एक फ्रेंड्स ये बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। सबसे बड़ा सबसे व्यस्त अंग हृदय। सबसे पतली त्वचा कंजक्टिवा। संपूर्ण शरीर में रक्त का आयतन, फ्रेंड्स ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाएगा, 5 से 4 लीटर। सामान्य रक्तचाप, ये भी फ्रेंड्स बहुत बार पूछा जा चुका है, 120/80 mmHg, ये ब्लड प्रेशर का नॉर्मल है। लाल रक्त कणों का जीवन काल, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है, 120 दिन। श्वेत रक्त कणों का जीवन काल 2 से 5 दिन, ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है। सर्वदाता रक्त समूह यूनिवर्सल डोनर ओ पॉजिटिव ओ। सर्वग्राही रक्त समूह AB। सामान्य शरीर का तापक्रम 98.4 डिग्री फ़ारेनहाइट। श्वसन दर 16 से 20 प्रति मिनट। और एक ऐसा टेम्परेचर होता है फ्रेंड्स जो दोनों स्केल पे क्या होता है? बराबर होता है। दोनों स्केल पे क्या होता है? बराबर होता है। अगर मैं बताऊं -40 डिग्री सेल्सियस एक ऐसा टेम्परेचर है जो डिग्री सेल्सियस और डिग्री फ़ारेनहाइट दोनों पे क्या होता है? बराबर होता है। तो फ्रेंड्स ये रहा कंप्लीट इस वीडियो। फ्रेंड्स इसमें देखेंगे मुगल साम्राज्य के शासक कर्मानुसार, मतलब कौन पहले आया उसके बाद कौन आया। तो फ्रेंड्स इसका जो ट्रिक होगा, ये भी ट्रिक क्या है? बहुत आसान ट्रिक है और ये ट्रिक हम लोग देखते हैं। ये पहला जो ट्रिक है फ्रेंड्स, ये क्या है? बाहों में आजा शाही आम। क्या बोला? बाहों में आजा शाही आम। तो हम लोग फ्रेंड्स यहाँ देखेंगे, बा से यूज करूँगा बाबर, हो से हुमायूं, आ से अकबर, जा से जहांगीर, सा से शाहजहां और ओ से औरंगजेब। तो इस तरह का ये सारा आए थे क्रमानुसार, सबसे पहले ऊपर से इधर नीचे तक। तो इसमें ये देख लिया कंप्लीट हम लोग। इसमें देखेंगे बाबर के द्वारा भारत में प्रमुख घटनाक्रम। तो फ्रेंड्स ट्रिक क्या होगा? ट्रिक हमारा इस तरह होगा, 26 में पानी पिया, 27 में खाना खाया, 28 में चल दिया, 29 में घर गया, 30 में मर गया।
तो बस कितना आसान है, तो इसे याद रखेंगे। 1526 में पानीपत का पहला युद्ध, इब्राहिम लोदी। 1527 में खानवा का युद्ध, राणा सांगा। 1528 में चंदेरी युद्ध, मेदिनी राय। 1529 में घाघरा का युद्ध, महमूद लोदी। 1530 में बाबर का मृत्यु हो जाता है। तो फ्रेंड्स, इसमें ये भी क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि बाबर का मृत्यु कब हुआ था? 1530 में हुआ था। और ये सारे क्वेश्चन तो फ्रिक्वेंटली पूछा जाता है, तो इसको याद रख लें इस ट्रिक के माध्यम से। तो हाँ फ्रेंड्स, इस तरह का और ट्रिक देखने के लिए हमारा वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें एंड दोस्तों को जोड़ें और मुझे इसी तरह मोटिवेट करें जिस तरह पहला पुराना वाला इसके पिछले वीडियो में मुझे रिस्पांस दिए। तो इस वीडियो को देखने के लिए शुक्रिया और प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें फॉर मोर अपडेट। थैंक यू, गुड डे।